प्रणाम आप सभी को। अभी कुछ दिनों पहले एक ए शार्प का तबला हमने अशरफ भाई को दिया था बनाने के लिए। उन्होंने बड़ा कमाल का भी इसकी फिनिशिंग करनी बाकी है, अभी शाही और होगा इसमें, फिर भी इतना मज़ेदार बोल रहा है, इतना आश और इतना किनार का इसका जो है क्लैरिटी है। ज़रा सुनिए और बताइए कि कैसा है ये। थाप किनार लो का जो एक बराबरी या जो अंतर कह लें, शाही का जो वेट है अभी पूरा बना नहीं है, फिर भी इतना प्यारा बोल रहा है। एक चक्करदार कोशिश कर रहा हूँ बजाने का। उस्ताद अल्लाह खान साहब का उनका चक्करदार है, कोशिश कर रहा हूँ।